चौराहा है। रथ यात्रा चौराहा से आप अगर इस तरफ सीधे जाते हैं तो सारनाथ तरफ चला जाता है, इधर स्टेशन चला जाता है और इधर हम लोग काल भैरव की तरफ आईपी सिगरा मॉल। ओम नमः शिवाय मेरे यूट्यूब फैमिली, वेलकम बैक टू माय चैनल। तो अभी हम लोग बनारस में बटुक भैरव से कैंट की तरफ जा रहे हैं, तो बने रहिए लास्ट तक वीडियो में। एक्चुअली काल भैरव जा रहे हैं, तो काल भैरव जाने के टाइम बनारस कैंट रास्ते में आएगा। तो ये काफ़ी लंबा वीडियो हो रहा था, इसलिए इस वीडियो में हम लोग यहाँ से बटुक भैरव से मिर्ची बाग तक जाएंगे। उसके बीच में सिगरा मॉल आएगा। सारनाथ जाने के लिए रास्ता कहाँ से जाता है ऊपर, वो सब दिखाएंगे और मिर्ची बाग तक जाएंगे। तो मेन जगह इस रास्ते में आप लोग देख लीजिएगा, टूर में बने रहिएगा। इसका नेक्स्ट ब्लॉग फिर काल भैरव का आएगा, काल भैरव दर्शन का। यह रथ यात्रा चौराहा जो वाराणसी में है, यहाँ पे भगवान जगन्नाथ का 3 दिन का मेला लगता है। यह मेला उसी टाइम में लगता है जब जगन्नाथपुरी में रथ यात्रा होता है। तो उस टाइम में ये काफ़ी ट्रैफिक वाला एरिया हो जाता है और काफ़ी भीड़ भाड़ रहता है। अभी हम लोग रथ यात्रा चौराहा से वाराणसी कैंट की ओर जा रहे हैं और वहीं से काल भैरव की तरफ जाएंगे। वाराणसी कैंट से अगर सीधा फ्लाईओवर पकड़ के आप ऊपर हो जाते हैं तो सारनाथ चले जाते हैं। सारनाथ की दूरी यहाँ से स्टेशन से 18 से 20 किलोमीटर की दूरी है। तो वहाँ पे अगर जाना है दर्शन के लिए तो एक दिन स्पेशल लेके जाना पड़ता है। ये तो हम लोग सिर्फ काल भैरव, चंड भैरव, दुर्गा माता मंदिर, तुलसी मानस मंदिर, संकट मोचन, श्री विश्वनाथ बिरला मंदिर, ये सब एक दिन में आप 5-6 घंटे में ऑटो लेके स्पेशल कर सकते हैं। तो ये सब वाराणसी के प्रमुख मंदिर है। उसके बाद हम लोग अष्ट भैरव का दर्शन दूसरे दिन किए हैं, तो वो सब एक दिन टाइम ले लेके गए हैं। तो वो सब आगे के वीडियो में आएंगे। ये भारत सेवाश्रम संघ भारत के प्रमुख शहरों में ज़रूर रहता है। हमारे गया में भी है और ये एक बेसिकली ऑफिस है। यहाँ से आप पूछताछ केंद्र और रुकने का भी जगह रहता है। जो टूरिस्ट लोग कहीं भी जानकारी नहीं है तो वो गवर्नमेंट का ये एक तरह से रहता है और यहाँ पे आप यहाँ से टूरिज्म के बारे में पता कर सकते हैं। वाराणसी में क्या क्या टूरिज्म है, गया में भी, या फिर जहाँ भी भारत सेवाश्रम संघ है वहाँ से आप पता कर सकते हैं, वहाँ रुक सकते हैं। भारत सेवाश्रम संघ की स्थापना स्वामी प्रभुनंद जी महाराज ने 1917 में की थी। यह सन्यासियों के लिए बेसिकली एक संस्था है जहाँ पे ठहरने की व्यवस्था भी रहती है। यहीं पे नेम फेम साड़ी, बनारसी साड़ी का शोरूम है, सुविधा साड़ी सेंटर। इसका वाराणसी में बहुत सारे ब्रांचेज हैं। इसका एक टाइम बहुत नाम था, अब तो धीरे धीरे बहुत सारे शोरूम खुल गया है। ये सिगरा एरिया है वाराणसी का। यहाँ पे सिगरा आईपी मॉल है बहुत बड़ा, लेफ्ट साइड में। इसमें बहुत ही हर चीज़ उपलब्ध है। यहाँ पे इसमें थिएटर वगैरह भी है, शोरूम है, बहुत सारा है। बहुत बड़ा ही मॉल है वाराणसी का। ये स्टेशन के आसपास का ही एरिया है। यहाँ से अब सारनाथ जाएंगे तो सीधा और इधर राइट साइड में काल भैरव तरफ जाना पड़ता है।
यह गुलाब बाग पार्क का एरिया है, तो ये भी नेम फेम जगह है वाराणसी का। ये मेन चौराहा पे एक आ गए हैं। यहाँ पे लेफ्ट साइड में गाजीपुर, गोरखपुर, लुम्बिनी, सारनाथ ये सब एक चला जाता है। ये फ्लाईओवर पकड़ के ऊपर चला जाता है और हम लोग को सीधा जाना है। हम लोग मिर्ची बाग की तरफ जा रहे हैं, उसके बाद काल भैरव जाएंगे मिर्ची बाग से। तो अब हम लोग मिर्ची बाग पहुंच गए हैं। इसका कबीर मठ का भी एरिया है, इधर ही साइनेज लगा हुआ है।
तो वीडियो आज का वीडियो कैसा लगा जरूर बताइएगा कमेंट करके। और नेक्स्ट ब्लॉग जो है काल भैरव का आएगा, तो चैनल से प्लीज़ जुड़े रहिए। और आप सबने अपना कीमती टाइम देखा इसलिए थैंक यू सो मच। फिर मिलेंगे नेक्स्ट ब्लॉग में।